वरुण, हाँ पीयू के स्कूल से कॉल आया था। उसको स्कूल ट्रिप पे लेके जा रहे हैं, लेकिन 2000 रुपए लग रहे हैं। 2000 रुपए? हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि हम स्कूल ट्रिप पे बेच पाए। मम्मी पापा मैं स्कूल से आ गई। चलो बेटा घर चल के खाना खा लेते हैं। ठीक है। बेटा आपको कल कहीं जाना है? नहीं पापा। फूल वाले भी लेके नहीं जा रहे? नहीं नहीं पापा, कहीं नहीं लेके जा रहे। ठीक है बेटा, ये उठाना केले की थैली। अरे पापा इसमें तो पैसे हैं। पैसे कितने रुपए हैं? पापा 2000 रुपए। पापा आप नहीं रखे होंगे। नहीं बेटा मैं नहीं रखे। पापा आप नहीं रखे होंगे स्कूल ट्रिप के लिए। हाँ बेटा, जो भी कमाता हूँ सब आपके लिए तो कमाता हूँ। लव यू पापा।